ध्यान नाम के एक शख्स ने एक वीडियो अपलोड कर दी, जो वीडियो आपको देखना चाहिए, क्योंकि उसके घर में बहुत दिन पहले से ही एक पैरानॉर्मल टाइप का कुछ हो रहा था, कुछ अजीब सी चीज़ें हो रही थी। तो उसने सोचा आज कुछ भी हो जाए मैं वीडियो रिकॉर्ड करके रहूँगा, और वो क्लिप ये रही। आज सोने से पहले आपके बेड के नीचे ज़रूर चेक कर लेना, शायद कोई हो।